बतुक एक प्यारा और समझदार भालू था। वह चश्मा पहनता था और उसे किताबें पढ़ना बहुत अच्छा लगता था। वह गांव की छोटी लाइब्रेरी संभालता और बच्चों को रोज पढ़ना सिखाता था। बच्चे उसे बहुत पसंद करते थे क्योंकि वह धैर्य से समझाता था। एक दिन गांव में दो समूहों के बीच झगड़ा हो गया। दोनों ही खुद को सही मान रहे थे। बतुक ने सबको पास बुलाया और शांति से बैठाया। उसने बिना टोके सबकी बात ध्यान से सुनी। फिर उसने सरल शब्दों में समस्या समझाई और समाधान बताया। लोगों को अपनी गलती समझ आ गई। सबने माफी मांगी और झगड़ा खत्म हो गया। गांव में फिर से खुशी लौट आई। नैतिक शांति, धैर्य और समझदारी से हर समस्या हल हो सकती है।